Chakshurunmilitam jena Tasmai Sri Gurave Namaha Sri Chaitanya Manobhishtam Sthapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Tadati Svapadantikam Pandeham Sri Guru Sri Yudha Padakamalam, Sri Guru Vaishnavamscha, Sri Rupam Sakrajatam, Sahakana Raghunatham Vidham, Tham Sajivam, Sadvaitam, Savadutam, Parichana Sahitam, Krishna Chaitanya Devam, Sri Radha Krishna Padam Sahakana Lalita Sri Vishakam Vidhamscha He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate Tapta Kanchana Gorangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priyai Vanshakalpatarubhyascha Kripasindubhya Ekacha Patithanam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Namaha Om Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Bhakti Namine Namaste Saraswati Deve
Kauravani Vrikshadine Nirvishesha Shunyavadi Asthatyeshadine. Hare Krishna. I am sincerely grateful, honored, and very happy to have this opportunity to serve all of you, and I welcome you to Gauradesh. मैं अत्यंत कृतज्ञ हूँ और अत्यंत आनंदी हूँ कि आपकी सेवा करने का मुझे अवसर मिल गया। मैं आप सबका गोवर्धन को विदेश में स्वागत करता हूँ। In Gauradesh village, we are celebrating today Puja का समारोह संपन्न कर रहे हैं। In Vrindavan, the holy place of worship Krishna, on the day of Govardhan Puja, there is a grand celebration in each and every temple, ashram, the homes, in the forest. It is perhaps the most celebrated festival of the year. Vrindavan, jo Krishna ka sthan, lila sthan hai, wahan par ye Govardhan Puja atyant mahatvapurna utsav hai. Ghar ghar mein, yahan tak aranya mein bhi, iska samarobh sampann hota hai. Truly a festival of joy, which remembers one of the great pastimes of Lord Krishna, spoken of in Srimad Bhagavatam. So ye Govardhan Puja jo hai, vah Krishna ki ek bahut badi leela hai jo Srimad Bhagavatam mein jiska varnan aata hai iske sambandh mein. By the great compassion of this divine grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, this same Govardhan Puja celebration is now a festival in thousands and thousands, tens and thousands of temples and homes all over the world. Srila Prabhupada ji ne atyant kripa se यही गोवर्धन पूजा संपूर्ण विश्व भर में हर घर घर में इसका समारोह संपन्न हो रहा है। In the time of the 1960s, most people from India were coming to the West to acquire the wealth of the West. तो श्री प्रभुपाल जी के जो भी 1960 के दशक में बहुत सारे भारत में पश्चिम देश में जाकर धन इकट्ठा करने के लिए उसकी इच्छा से वहाँ जा रहे थे। लेकिन श्री प्रभुपाद जी ने कहा, मैं पश्चिम देश में इसलिए गया ताकि मैं धन बांटूं, उसका दान करूं संपूर्ण
पश्चिम देश को. The great treasure of Bharat is धर्म. भारत का सर्वोत्तम खजाना जो है वो धर्म है. The essence of dharma is bhakti. धर्म का सार भक्ति है. The goal of bhakti is prema. भक्ति का ध्येय प्रेम है. And the world capital of prema is Srivrindavan and Srimayapur. और प्रेम की राजधानी श्री वृंदावन धाम और श्री मायापुर धाम है. Shri Prabhupada Vrindavan ke maanu hriday hi rehte the. In the place of Rasalila, Shri Shri Radhanatha Swami Maharaja. Wahan pe Krishna ki nitya Rasalila hoti hai Shri Shri Radhanatha Swami Maharaja ke mandir mein. Even while he lived there, in his elderly years, जब ये वहाँ रहते हैं उनके वृद्धा वृद्धावस्था में भी वे तैयार कर रहे हैं कि वृंदावन का जो धन है सर्वोत्तम धन वो संपूर्ण जगत में वितरित करें. हो सकता है इससे पहले कि अद्वितीय रूप से था पहले किसी ने ऐसा किया नहीं था. The six Goswamis, when they resided in Vrindavan, Shri Goswami did Vrindavan, an instruction of Sri Chaitanya Mahaprabhu, they discovered and excavated the places of Radha Krishna's Lila. Shri Chaitanya Mahaprabhu ke aagya se Shri Goswami ne Vrindavan mein anek lila sthalon ka उद्धार किया, पुनरुद्धार किया. They exemplified through the character in their lives the activities of the true Vaishnava. अपने जीवन और आदर्श चरित्र से एक वैष्णव क्या होता है उसका उदाहरण उन्होंने स्थापित कर दिया. They established temples and the worship of the deities of Krishna. उन्होंने मंदिर में आचार्य ग्रहों की स्थापना कर दी और उनकी अर्चना करने की परिपाटी स्थापित कर दी. And they wrote literatures. और उन्होंने वैष्णव साहित्य भी लिखा. Extracting the essence of all the Vedas and all the scriptures of the world to establish the intimate pastimes of Shri Shri Radha Krishna and pure devotional service as it is spoken of in Srimad. और उन्होंने समस्त वेदों के शास्त्रों का अध्याय करके इसका निचोड़ उसके सार रूप भक्ति को इकट्ठा किया और वही श्री श्री राधा कृष्ण के लीलाओं का वर्णन किया उसी रूप में जैसे श्रीमद् भागवतम में उसका वर्णन किया गया है. It was part of the plan of Lord Chaitanya for the holy name of Krishna and the path of pure devotional service to Krishna to be spread to all the towns and villages throughout this world. Shri Chaitanya Mahaprabhu ki yojana ka ek bhaag tha ki hari naam aur ye hari bhakti jo hai sampurna nagaradi gram mein uska prachar ho. Just a couple of weeks ago when I was in Kolkata, kuch dinon pehle main Kolkata mein tha. We visited the place where Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada resided for 12 years. So, हमें उस स्थान पर गमन किया वहाँ पे जहाँ पे श्री भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर 12 साल के लिए रहे. In 1922, it was the first place that our Srila Prabhupada 1922 में हमारे प्रिय प्रियतम श्री प्रभुपाद श्री सरस्वती ठाकुर से वही
वहीं पर मिले हैं 1922 में. The name of this house was Bhakti Vinod Asana. इस गृह का नाम था श्री भक्ति विनोद आसन. In a very old section of Calcutta, the address 1 Uttagundi Junction Road. और कलकत्ता के बहुत पुराने पुराना हिस्सा था ये भाग, एक उल्टा गंगा जंक्शन रोड इसको पता था. Prabhupada was around 25 years old at the time, and the first instruction he received, and years later, the last instruction he received from his Guru Maharaj, was to bring the message of Lord Chaitanya in the English language for the whole world to understand. तभी श्रील प्रभुपाद 25 साल के थे जब वो अपने गुरुदेव श्री सरस्वती ठाकुर से मिले, और पहली आज्ञा उन्होंने अपने गुरुदेव से प्राप्त की, और सबसे अंतिम आज्ञा भी वही थी कि अंग्रेजी भाषा में संपूर्ण विश्व में कृष्ण भक्ति का, चैतन्य महाप्रभु के मिशन का प्रचार हो. After his 38-day voyage on a cargo ship, sometime later, he was living in New York City, wandering. In his own words, he said, "I was wandering like a vagabond, without any help or any means." तो उनके शब्दों में कहा जाए तो 38 दिन के जलदूत के प्रवास के पश्चात अमेरिका में ऐसे घूम रहे थे कि कुछ जिनका आता पता या कुछ रहने का स्थान भी उनका नहीं था. लेकिन अभी भी वो हताश नहीं हो गए. क्योंकि वो बहुत धन देने के लिए आए थे कि जो धन हृदय को संपूर्णतः संतुष्ट कर देता है. And after some years, he returned to India. और कुछ सालों पश्चात वो भारत में लौट आए. And we are all here as an effect. और उसका परिणाम ही है कि आज हम यहाँ पर हैं, उनकी कृपा का ही परिणाम है श्री प्रभुपाद जी के. अब यही जो भी चाहे खाली बना सकते हैं. Very important part of this treasure of pure devotional service. इस भक्ति का सबसे महत्वपूर्ण भाग था. इस celebration of festivals like Gauradesh Puja. इसका महत्वपूर्ण भाग है कि गोवर्धन पूजा जैसे महोत्सव को मनाना. When we understand in the proper consciousness, the gift that we're receiving and the purpose of why it is given to us, then with gratitude and great enthusiasm, we participate. जब हमको पता चलता है सही चेतना से कि क्या हमको दिया जा रहा है और किस प्रयोजन से हमको दिया जा रहा है, अगर हम समझेंगे तो हम संपूर्ण हृदय से इस महोत्सव में सहभागी हो सकते हैं. आज हो सकता है कि हजारों भक्त जो हैं, वे गिरिराज का श्रृंगार कर रहे थे, गिरिराज के लिए भोग बना रहे थे, भगवान के लिए मालाएं गूंथ रहे थे,
और अनेक अनेक अनेकों प्रकार की सेवा कर रहे हैं। Thousands of people coming to hear the pastime and teachings of Govardhan Puja, to chant the holy names of the Lord, and to be in the association of sadhus and devotees. सहस्र सहस्र भक्त यहाँ पर आए हैं कृष्ण की गोवर्धन पूजा जैसी लीलाएं सुनने के लिए, हरि नाम लेने के लिए और भक्तों का संग प्राप्त करने के लिए। कृष्ण तंस इन भागवत गीता कौन तैयार करते जाने नमः भक्त प्रणाम अर्जुन यू डिक्लेयर इट दैट आई विल प्रोटेक्ट माय डिवोटी। कृष्ण गीता में कहते हैं कौनते प्रति जानी ही नमे भक्त प्रणश्यति। हे अर्जुन तुम घोषणा करो कि मेरा भक्त उसका कभी पता नहीं होता। The pastime of the lifting of Govardhan is a story of how Krishna protects his devotees. गोवर्धन उद्धरण लीला का यही उद्देश्य है, यही सार है कि कृष्ण अपने भक्तों की कैसे रक्षा करते हैं। He protects the Vrijavasis by giving them continuous joy and pleasure. कृष्ण व्रजवासियों की रक्षा कैसे करते हैं? उनको संतत रूप में आनंद प्रदान करके। And he protects his devotee Indra by teaching him a very painful but essential lesson. और इंद्र जैसे भक्तों को उनकी रक्षा कैसे करते हैं? तो उनको एक बहुत ही कठिन लेकिन महत्वपूर्ण सबक सिखाता है। गोवर्धन पूजा shows us how even in the apparent most challenging time the greatest transformation can take place. गोवर्धन पूजा हमको सिखाता है कि अत्यंत कठिन प्रसंग में भी कैसे हमारे हृदय में सकारात्मक शुद्धिकरण हो सकता है। I will very briefly speak the story according to Srimad Bhagavatam, Harivamsa, and the Gopal Chandra of Jiva Goswami. तो मैं अत्यंत संक्षेप में गोवर्धन लीला के बारे में बताऊंगा श्रीमद् भागवतम गोपाल चंपु एवं हरिवंश नामक ग्रंथों से। ब्रजवासियों ने दिवाली महोत्सव संपन्न किया। The residents of Vrindavan running in all directions, organizing a very grand festival. दूसरे दिन भगवान श्री कृष्ण ने देखा कि ब्रजवासी इधर उधर दौड़ रहे हैं, व्यस्त हैं, जग रहे हैं, अनेक अनेक प्रकार के अनेक अनेक प्रकार की योजनाएं बना रहे हैं, उसके लिए इधर उधर दौड़ रहे हैं। Arrangements for yajnas were being performed. यज्ञ की तैयारी कर रहे हैं। कृष्ण ने अपने पिताजी श्री नंद महाराज से पूछा, Please tell me, Father, what is happening? पिताजी कृपया मुझे बताइए क्या चल रहा है? Who is it for? ये यज्ञ किस लिए है? And why? और क्यों है? At the time Krishna was 7 years old. उस समय कृष्ण मात्र 7 वर्ष की आयु के थे। Lord Brahma identifies Krishna in Brahma Samhita. Ishvara Parama Krishna Sachit Ananda Vigraha Anadira Irgovinda Sarva Karana. Krishna is the supreme controller of all controllers. कृष्ण को श्री ब्रह्मा जी अच्छी तरीके से पहचानते हैं
जो ब्रह्म संहिता में कहते हैं ईश्वर परमा कृष्ण कृष्ण सर्व ईश्वरों को के ही ईश्वर है भगवान श्री कृष्ण का रूप उनके श्री अंग उनकी लीलाएं एवं उनके गुण नित्य सच्चित आनंदमय है पूर्णतः ज्ञानमय है आनंदमय है और नित्य है He's the origin of everything and everyone in the cause of all causes. वे सर्व कारणों के कारण हैं और सभी के मूल स्थान हैं. Similarly, in Bhagavad Gita, Krishna declares himself, "Aham sarvasya prabhu, mata sarvam prabhu." Iti matva pachante mam bhuta bhava samanvita. I am the source of everything that exists. Srimad Bhagavad Gita mein bhi Krishna kehte hain ki main jo sab kuch jo astitva mein hai uska main mool srot hu. All material and all spiritual worlds. Sab bhautik evam adhyatmik jagat mein. The wise who know this perfectly engage in my loving service and worship me with all their hearts. जो विद्वान इस बातों को अच्छी तरीके से समझता है वो मेरी भक्ति में संयुक्त हो जाता है that the residents of Vrindavan do not, they forget. They have an experience higher than recognizing him as God. तो संपूर्ण आध्यात्मिक जगत के लिए सर्वोपरि स्थान जो गोलोक वृंदावन है उसमें ब्रजवासियों को अत्यंत निकटतम सेवा का अनुभव देने के लिए भगवान ऐसे माधुर्य का प्रकाशन करते हैं कि ब्रजवासी ये भूल जाते हैं कि भगवान है तो नंद महाराज अत्यंत व्यस्त थे कि वो इंद्र पूजा की सारी सामग्री की तैयारी कर रहे थे और उनका छोटा बच्चा अभी कह रहा पूछ रहा है कि पिताजी बताइए कि ये सब क्या है किसके लिए है नंद महाराज तो नंद महाराज बता रहे हैं संकोच किए क्योंकि वे अत्यंत व्यग्र थे तो कृष्ण छोटे बकबकिया स्वभाव उनका बता सामने आकर कह रहे हैं कि पिताजी ये सही नहीं है इसको हम नहीं करना चाहेंगे अगर हम प्रामाणिक हैं तो अपने कुटुंबियों के साथ कुछ रहस्यमय रहस्य नहीं रखने चाहिए every year for generations and generations and generations our family has been performing this Indra Puja नंद महाराज ने प्रत्युत्तर दिया अनेक अनेक पीढ़ियों से परंपरागत रूप से प्रति वर्ष हम इस गोवर्धन पूजा का बंदोबस्त करते हैं In the first day of the waxing moon of this month, तो इस कार्तिक मास के पहले दिन शुक्ल पक्ष में we worship Indra because we are farmers and we take care of cows. हम इंद्र की पूजा करते हैं क्योंकि हम कृषि वाले हैं खेती करने वाले हैं और हम गायों को चराने वाले हैं Therefore we are dependent on the rain. तो हम बारिश के ऊपर अत्यंत निर्भर हैं We cannot survive without rain. तो बिना बारिश के हम जीवित नहीं रह सकते हैं
And Indra is the demigod that provides rain. और इंद्र अधिष्ठात्र देवता है जो बारिश हमको देता है. So we must perform this Indra Puja. And Nanda Maharaj said, just like we worship Mother Ganga by taking water from Ganga and offering it back to Ganga. So we offer the gifts that are given due to the rain and we offer to the giver of rain. तो जैसे जैसे हम गंगा जी का पानी लेकर गंगा देवी को ही अर्पण करते हैं, वैसे ही इंद्र ने दी हुई बारिश के कारण जो उससे जो उत्पादन आई हुई है, उसी उत्पादन को हम कृतज्ञता पूर्वक इंद्र को अर्पण करते हैं. This is a tradition. Traditions should be embraced and continued. तो ये परंपरा है और परंपरा को आत्मसात करना चाहिए और इसको संतत चलाना भी चाहिए. Actually, Krishna, he was performing the sweetest pastimes with his eternal associates in Vrindavan on this earth. असल में देखा जाए तो कृष्ण अपने नित्य सिद्ध परिकरों के साथ ये नित्य लीला कर रहे हैं इस धरातल के ऊपर. But still, he was thinking in his mind, in his heart, about Indra. लेकिन फिर भी अपने हृदय में वे इंद्र के बारे में सोच रहे थे. इंद्र से स्वर्ग लोक मिलियंस ऑफ माइल्स फ्रॉम कोकुल वृंदावन. इंद्र स्वर्ग लोक में है, योजन योजन दूर है ब्रज गोकुल से. Again, he knew that Indra was having a spiritual crisis without knowing. लेकिन वो जान गए थे कि इंद्र जो है एक बहुत ही आध्यात्मिक कठिनाई का सामना कर रहे हैं और उनकी उसको इस बात की खबर भी नहीं है. Who is Indra? इंद्र कौन है? He's the leader of an entire region of planetary systems of the demigods. समस्त देवताओं का जो लोक है उसके प्रमुख है इंद्र. It takes many, many births of performing tapasya and pious activities to achieve the post of Indra. अनेक अनेक जन्मों की तपस्या के पश्चात इंद्र का स्थान प्राप्त होता है. And along with the post comes enormous wealth, power, and fame. और उसी पद के साथ आता है अत्यंत अतिशय यश, धन एवं शक्ति. Indra became proud. इंद्र घमंड करने लगा. And false pride corrupts the spirit of real devotion. और मिथ्या अहंकार जो है वो हमारे भक्ति के प्रतिकूल है और उसको भ्रष्ट कर देता है. Wanted to save Indra from his false ego. Krishna की इच्छा थी कि इंद्र को अपने मिथ्या अहंकार से बचाए. Many times we find in our holy scriptures very great and powerful personalities are examples that Krishna uses to give all of us teachings. तो केवल हमको शिक्षा देने के लिए हम शास्त्र में अनेक जगह पर वर्णन देखते हैं कि कृष्ण अनेक महान महान व्यक्तिमत्वों को उपयोग करते हैं ताकि हमको सबक मिल सके. Now, Krishna's words were going to be medicine for Indra. कृष्ण के शब्द जो है वो इंद्र के लिए औषधि की तरह काम करेंगे. There is a much larger dose of medicine for a sick elephant than a sick puppy dog. तो किसी हाथी का बड़ा रोग दूर करने के लिए उतनी ही तीव्र औषधि का उपयोग करना पड़ेगा तुलनात्मक रूप में अगर छोटे किसी कुत्ते के कुछ छोटे किसी कुत्ते
कुछ रोग को दूर करने के लिए तुलना है। तो कृष्ण कर्म मीमांसा का जो तत्व है वो बताने लगे नंद महाराज जी को। पिताजी देखिए कि कर्म का नियम ही ऐसा है कि आप कुछ अच्छा करो तो आपके साथ अच्छा होता है और आप कुछ बुरा करो तो आपके साथ बुरा ही होगा। हम तो प्रामाणिक लोग हैं, हम पुण्यवान हैं। हमको केवल अपना कर्तव्य करना चाहिए। All Indra does is he just delivers the destiny that we create ourselves. So he can do nothing else. तो इंद्र बस निमित्त मात्र है, वो क्या कर रहे हैं, हम अपने लिए ही अपने कर्मों से जो दैव बना रहे हैं वही दैव का फल इंद्र दे रहे हैं। We are dependent on the blessings of Brahmins. हम ब्राह्मणों के आशीर्वाद के ऊपर निर्भर हैं। All the wonderful gifts of the cows. जो अनेक अनेक रूप के रूप में उपहार हमारे गैया दे रही हैं उसके ऊपर फ्रेश ग्रासेस ट्रांसपेरेंट नेक्टरी वाटर्स दैट आर प्रोवाइडेड ऑन गोवर्धन और गोवर्धन पर्वत जो हमको शुद्ध जल एवं शुद्ध घास देता है उसके ऊपर हम निर्भर हैं। सो लेट अस फॉरगेट दिस वर्शिप ऑफ इंद्र, इट्स अननेसेसरी। तो ये इंद्र पूजा अनावश्यक है, उसको केवल भूल जाएं हम। And with the same preparations we have, let us worship the Brahmins, the cows, and Govardhan. जो सामग्री हमने इकट्ठा की हुई है उससे हम ब्राह्मणों की पूजा करेंगे, गायों की पूजा करेंगे, श्री गोवर्धन की पूजा करेंगे। This is our actual dharma. यही हमारा असली धर्म है। नंदा महाराज ने अब धैर्य से ये सब कुछ सुन लिया। Ultimately, he did not want to displease Krishna. वो कृष्ण को असंतुष्ट नहीं करना चाहते थे। Not out of fear of God, but out of love for his son. ये भगवान के भय के कारण नहीं, लेकिन अपने पुत्र के प्रति स्नेह के कारण। He said, "All right, Gopal." We'll do India Puja, and then the next day we'll worship the Brahmins, the cows, and Govardhan. तो नंदा महाराज जी ने कहा, ठीक है कृष्ण गोपाल, हम आज इंद्र पूजा करेंगे और कल हम करेंगे गायों की पूजा, ब्राह्मणों की पूजा और गोवर्धन की पूजा। Gopal responded, "Time is the essence." गोपाल ने कहा कि ये समय बहुत महत्वपूर्ण है। We should not waste time. हम समय बर्बाद नहीं करना चाहिए। हमको शीघ्र ही ये सब सामग्री जो इंद्र पूजा की है तुरंत हमको गोवर्धन को अर्पण करनी चाहिए। नंदा महाराज और बाकी सब जो गोप थे उनके साथ अत्यंत उत्साह से भरे हुए थे। कैसे करें हम गोवर्धन की पूजा? Wonderful instructions. First, we should create
सुंदर आ गया है कि कैसे हम पूजा कर सकते हैं। सबसे पहले तो हमको जो भोग है उसका एक पर्वत बनाना पड़ेगा। Mountains of rice glistening with the golden nectar of pure ghee from our cows. चावल के पर्वत जो चमक रहे हैं ये सुवर्ण जैसे, उसके ऊपर घी का जो उसके ऊपर घी के साथ बरस रहे हैं। And with this mixture, they painted the cows
और इस मिश्रण के साथ उन्होंने गायों को सुशोभित कर दिया and every color they put gold and jewels on their horns. प्रत्येक गाय के सींगों पर उन्होंने सुवर्ण एवं रत्नमय अलंकार उनसे उनको सुशोभित किया है. They covered their hooves with silver. और उनके पैरों को उन्होंने चांदी के अलंकार बना दिए. This is just a glimpse into how much Krishna loves his cows. But here was a jhalak hai ki Krishna unke gayon ko kitna prem karte hain. They make hand embroidered cloth and draped it over the backs. अपने हाथ से बनाए हुए जो विविध आभरण हैं, उनसे उन्होंने वस्त्र बनाकर गाय को पहना दिए. He took one cow, which represented all the cows, and performed puja and had the Vrijavasis with him circumambulate that cow. तो कृष्ण ने वही सारे गायों में से एक गाय को चुना जो सारे गायों का प्रतिनिधित्व कर रही और सारे ब्रजवासियों के साथ उस गाय की प्रदक्षिणा करें. और बैल भी. And then they all together performed the first Govardhan parikrama. सबने मिलकर सबसे पहली बार गोवर्धन परिक्रमा की. Krishna was 7 years old with his cowherd boyfriend. कृष्ण 7 वर्ष के आयु के थे और अपने संगियों के साथ थे. They were dancing and playing musical instruments and joking together. वो नृत्य कर रहे थे, गा रहे थे, वाद्य बजा रहे थे, एक दूसरे के साथ परिहास कर रहे थे. Some of the older cowherd men, they were carrying bows and arrows to protect the others. तो जो वयोवृद्ध थे, प्रौढ़ ब्रजवासी धनुष और बाण लेकर रक्षा करने के लिए सज्ज हो गए थे. Many of the older gopis, they were driving in ox wagons. जो प्रौढ़ गोपियां थी वे बैलगाड़ी के ऊपर बैठ गई थी. और जो युवती गोपियां थी वे केवल कृष्ण के गुणों का गान कर रही थी. Everyone was at the peak of happiness. सभी ब्रजवासी आनंद के परमोच्च क्षण का अनुभव कर रहे हैं. Sometimes Krishna reciprocated by laughing, playing his flute. And he was in visible sight of all the residents of Vrindavan. तो कृष्ण सभी के साथ आदान प्रदान कर रहे हैं, कभी मुस्कुराकर कभी वीणा बजाकर, और वो सभी ब्रजवासियों को दिखाई पड़ रहे हैं. At the completion of Govardhan Parikrama, गोवर्धन परिक्रमा संपन्न होने के पश्चात along with the cows, गायों के साथ प्रदक्षिणा कर रही थी. Krishna instructed the residents of Vrindavan to make the offering to Giriraj. कृष्ण ने सभी ग्रहस्थों को बताया कि आप गिरिराज जी को भोग अर्पण कर दीजिए. As a little seven-year-old child, he was standing among the gopas and gopis. Gopas gopis ke unke samne Krishna ek 7 varsh ke chote balak ke roop mein jab khade the. At the very same time, he expanded to assume an enormous form on top of Govardhana. और साथ ही साथ उसी समय उन्होंने अपना विस्तार किया एक महाविशाल रूप में और वो उस गोवर्धन के पर्वत के ऊंचाई पर जाकर विराजमान हो गए. His form was the size of
और ये जो महाविशाल रूप था वो परम जितना बड़ा था But he was Krishna as the supreme person. And a little child Krishna looked up at the big Krishna. And he said to the Vrijvasis, just see. Govardhan has taken this form out of his mercy to us to receive our offerings. And then the little Krishna, Gopal, bowed down to the large Krishna, Giri Govardhan. He extended from Dana Nivartana Kunda all the way to Govinda Kunda in the town of Aliyur. Mountains and mountains and mountains and kundas. Thunderous voice, the mountain spoke. He said, I am Govardhan Mountain. I have come to receive your offerings. It was at that moment that it was established that Govardhan Hill is. उसी क्षण ये सिद्ध हो गया कि गोवर्धन पर्वत साक्षात कृष्ण है। The absolute truth, the supreme personality of God. कि भगवान कृष्ण परम सत्य हैं। At the same time, he is Haridas Varga. He's the very best devotee of Krishna. और साथ ही साथ उसी समय वह हरिदास वर्य भी हैं कृष्ण के सर्वोत्तम दास हैं। Krishna himself taking the role to give the most pleasure to Krishna's devotees. Krishna swayam bhumika svikar karne apne bhakto ko ye anand pradan karne ke liye. There was so much bhoga. Giriraj. He extended his hands. इतना भोग अर्पण किया गया कि गिरिराज ने अपने हाथों का हस्तों का विस्तार कर लिया अष्ट दिशा में अपने हस्तों का विस्तार कर लिया This was such an enthusiastic festival. Even distant places like Nandagaon and Barsana, people were making mountains and mountains of prasad. ये वातावरण इतना उत्साहपूर्ण था कि दूरस्थ गांवों में से भी नंदगांव बरसाना With thousands of arms simultaneously, Giriraj was lifting all the mountains and putting them in his mouth. अपने सहस्र सहस्र हस्तों से गिरिराज वही सभी अर्पण किया हुआ भोग ग्रहण करके अपने हाथों से उठाकर अपने मुख में डालकर ग्रहण कर रहे हैं. His mouth was like an enormous cave. उनका मुख एक बड़ी गुफा की तरह था. Within moments, he ate everything. एक क्षण में सब कुछ उन्होंने समाप्त कर दिया. It was enough food for hundreds and thousands, if not millions, of people to eat. लाखों करोड़ों जनों के लिए जो
वो भोग था जो एक क्षण में गिरिराज ने समाप्त कर दिया. There was nothing left. कुछ भी शेष नहीं रहा. And with a roaring voice, the Gauradesh called out, I need more. Give me more. और फिर मेरे गंभीर स्वर से गिरिराज ने कहा, I need more. और दे दो मुझे. Because everything they had, they already offered to Giriraj. Because everything they had, they already offered to Giriraj. Actually, if we read the scriptures, 5,000 years ago, the peaks of Gauradesh were reaching the clouds. अगर आप शास्त्र में पढ़े तो 5000 साल पहले गिरिराज की जो श्रेणियां थी, चोटियां जो थी, वो मेघ को छूती थी. Now double that size in one person is calling out, give me more. और उसके दुगने दुगना जो व्यक्ति है वो कह रहा है कि और मुझे दे दो. कृष्ण, here our leader in this Puja, please, what she will do. रजस्वी कृष्ण को कहने लगे, कृष्ण आप ही हमारे नेता हैं, इस पूजा में अग्रणी हैं, आप ही कुछ बताइए कि हम क्या करें. कृष्ण instructed a Vrijavasi to place a single tulsi leaf as an offering to Giriraj. तो कृष्ण ने सुझाव दिया कि रजस्वी को कि एक तुलसी का पत्र भी गिरिराज को अर्पण कर दिया. गिरिराज accepted the tulsi leaf and proclaimed, I am fully satisfied. Giriraj ji ne tulsi patra ka swikar kiya aur unhone ghoshana ki abhi main sampurna tarike se trupt ho gaya. Instantly, turant, all the mountains and all the kuns reappeared. Usi kshan sare jo parvat aur kun bhogon ke bane the wahan pe prakat ho gaye. Just as they were before the offering. जो अर्पण करने से पहले तो बिल्कुल उसी तरीके से प्रकट हुए. Except now they were महाप्रसाद. बस इसमें यही फर्क है कि अब वो महाप्रसाद बन चुका है. Krishna instructed now we must distribute prasad to everyone without discrimination. तो कृष्ण ने कहा कि पात्र पात्र देखे बिना सबको इस प्रसाद का वितरण करो. All categories of people and all animals and all insects and all birds, everyone should be fully satisfied with Giriraj's Mahaprasad. अनेक प्रकार के व्यक्तियाँ, पशु, पक्षी सभी संतुष्ट होना चाहिए गिरिराज के महाप्रसाद को पाकर. And after this wonderful feast, everyone went home. और ये अत्यंत सुंदर मेजबान के पश्चात सभी अपने अपने घर चले गए. Vrijavasis and all the residents of all species of life of Vrindavan were ecstatically rejoicing. तो सारे ब्रजवासी यहाँ तक कि ब्रज के पशु पक्षी भी आनंद से विभोर हो गए थे. Everyone except Indra. सभी केवल अपवाद कौन थे? इंद्र को छोड़कर. He was utterly insulted. इंद्र को ऐसा लगा कि कितना मैं अपमानित हो गया. Disgraced. मेरे नाक कट गए. It was unbearable. ये सहन करने के परे था इंद्र के लिए. He called the Samvartak clouds. इंद्र ने आह्वान किया संवर्तक मेघों का. They
these are the clouds that are reserved only for devastation of the earth. तो ये कोई साधारण मेघ नहीं है, ये विशेष उनका कार्य है, संपूर्ण जगत जगत का प्रलय करने के लिए ये मेघ काम करते हैं. They create such ultimate storms of rain and wind. इतना वर्षा करते हैं ये और इतना इतना इतनी हवा निर्माण करते हैं, वायु के उत्पाद करते हैं. At the time of deluge, they cover the whole planet in ocean. तो प्रलय के समय में संपूर्ण पृथ्वी को अपलायित कर देते हैं. Indra destructed them. Go to Vrindavan. Destroy everything. Concentrate all of your powers in the destruction of Vrindavan. I am providing everything for those people. And they dare to disgrace me by offering all the food to me, to cows and mountain? मैं उनको सब कुछ दे रहा हूँ और मेरे लिए जो अर्पण करने के लिए नैवेद्य था वो सब कुछ उन्होंने गायों को और ब्राह्मणों को दे दिया. Due to listening to this talkative, impudent child Krishna, he had become so envious. I must teach them a lesson. इस भगवतिया छोटे बालक की इतनी बातें सुनकर और ये इतने दुष्टता करने लगे दरवासी, मैं उनको सबक सिखाऊं. Indra, he's being worshipped all over the universe. Indra, संपूर्ण जगत में पूज्य है. There are so many Indra pujas going on because everybody needs rain. सब जगह पे इंद्र पूजा हो रही है क्योंकि सबको बारिश चाहिए. He was so upset because one place he wasn't getting the puja. लेकिन वो इतने अपने आप को अपमानित अनुभव कर रहे थे क्योंकि एक जगह से उनको पूजा नहीं मिली. This is the nature of the conditioned state of consciousness. तो बद्ध चेतना का यही लक्षण है. How painful it is when we expect something and we don't get it. तो ये कितना कठिन है और यातनादायक है जब हम किसी वस्तु की अपेक्षा करते हैं और वो हमको नहीं मिलती. And even forgetting so many good things. और हमको बाकी अन्य अत्यंत अच्छी अच्छी चीजें भी मिले फिर भी. The nature of the mind is it will focus on the one thing that we don't want. मन का स्वभाव ये कि वो इसी बात पर एकाग्र होगा कि जो हमको नहीं चाहिए. Exactly. You're in very good health. You're very good. And everybody in your family is agreeing with each other. And everybody in your family is agreeing with each other. Your occupation is very prosperous. And your samruddhi ke saath chal raha hai. And the weather is so nice. And the weather is very pleasant. And you're going to the temple. And you're going to the temple. And you step on the floor. और आप एक कांटे के ऊपर पैर रखते हैं और कांटा आपके पैर में चुभ जाता है. Now the amount of space that thorn is affecting is minute. 99.999% of your body is fine, but that one little point had a sense of thorn. आप 99.99% आपका देह अच्छा है, बस वो एक पॉइंट जहाँ पे वो कांटा छुआ है वही दर्द दे रहा है. आप उस समय किस बात का विचार कर रहे हैं? क्या आप बोलेंगे अरे वाह मेरा यकृत कितना अच्छा है और मेरा हृदय भी अच्छा चल रहा है, मेरा रक्त दाब भी सही से चल रहा है. There's nice breeze on my eyebrow.
भ्रुकुटी के ऊपर इतनी अच्छी से अच्छा सा हवा का झोंका धीर समीर आ रहा है हम केवल कांटे के बारे में सोचेंगे पूर्ण एकाग्रता के साथ With all the pleasures of this world, pain has prominence over pleasure. तो श्री प्रभुपाद जी जीता है तात्पर्य बताते हैं दुख का प्रसंग करके कि ये जो दुख का ही प्राधान्य इस जगत में है. मैं श्री प्रभुपाद जी का एक प्रभुपाद जी की कथा सुन रहा हूँ. He said something that was so revolutionary. वो ये कह रहे थे वो विचार इतना क्रांतिकारी था. He said, a Vaishnav at every moment is expecting suffering. वैष्णव जो होता है हर क्षण में दुख की अपेक्षा करता है. I was thinking, he also told us to chant Hare Krishna and be happy. But you see, if we're expecting happiness when something goes wrong, we're really disturbed. If we know there's suffering all around in this world, offered this village in Vrindavan and his rice to Govardhan. He was outraged. He went mad. तो इधर अभी भी देवताओं के राजा हैं, अभी भी सर्व के राजा हैं, अभी भी सब लोग उनको पूजा कर रहे हैं. फिर ब्रजवासियों ने उनको नहीं दिया इसके कारण इतना अति क्रुद्ध हो गए. In Vrindavan, the Samvartaka crowds. वृंदावन में सारे समर्थक जो मे हैं वो एकत्रित हो गए. अत्यंत घने घने ऐसे मे अत्यंत घन एवं श्याम वर्ण के अत्यंत भयदायक तो वो जैसे एकत्रित हो रहे थे आकाश में गर्जना कर रहे थे वो बादल और साथ में बिजली लग रही थी और गर्जन की तरह निपात कर रही थी. But it was surreal. It was very frightening. And then rain started to pour. बरसात होने लगी. Not in drops. एक बूंद बूंद के रूप में नहीं. It is described. It was like hundreds and thousands of rivers pouring down from the sky. ऐसा मान लो हजारों लाखों नदियां बरस रही हो आकाश से जमीन के ऊपर. तो बूंद बूंद के रूप में बारिश नहीं हो रही थी स्तंभ स्तंभ के रूप में बारिश हो रही थी. The winds began to blow so heavy, and Vrindavan became freezing cold. तो गायें सब स्तब्ध हो गईं, वायु इतनी वेग से चलित होने लगी, और संपूर्ण वृंदावन जो है
ठंड के मारे अत्यंत शीतल हो गए. They love for their calves. The cows put their babies under their bodies. तो गायों ने सभी बछड़ों को अपने अंगों के नीचे ले लिया ताकि उनका रक्षण हो जाए इतनी बड़ी बारिश से. And with the loose skin under their necks, they made it like umbrellas trying to cover their little calves from the rain and the winds. गायों के गले के नीचे जो बच्चा होती है उससे वो ढकने का प्रयास कर रहे थे अपने बछड़ों को ताकि उनका रक्षा से वर्षा से रक्षा उनकी हो जाए. The mother cows were in such a pathetic state trying to protect their little children that they were, their hairs were standing on end, their limbs were trembling, and tears were streaming from their eyes. तो जो गाय माता ने जो थी वो भय के कारण उनके अंगों पर रोमांच चढ़ गया है, उनके आंखों से अश्रु बहने लगे और वो स्तब्ध होकर वहां पे खड़ी रही. Desperately moved. The bulls. Not only was the rain pouring upon them, but at times the rain became hail, where gigantic balls of ice were pouring down into Vrindavan. और साथ ही साथ वो बरसात नहीं उसके साथ बर्फ के टुकड़े भी गिरने लगे ऊपर से. तो वृषभ जो है वो क्रोधित होकर आकाश की तरफ देखने लगे और आंखें लाल करने लगे. The Vrishabhasis, along with their cows, came to Krishna's home. तो सारे वृषभ अपने गायों को लेकर कृष्ण के गृह में आ गए. Krishna was in underground with his father, Nanda Maharaj, and mother, Yashoda Mahi. कृष्ण तभी नंदा ग्राम में थे अपनी माता यशोदा और पिताजी नंदा बाबा के साथ. तो अपने अपने गायों को पुरस्कृत करके हाथ जोड़कर कृष्ण से कहने लगे, कृष्ण कृष्ण महाभाग कृष्ण कृपा करके हमारी रक्षा करो. Your cows are suffering, and so are we. तुम्हारे गायों को यातना हो रही है और हमको भी. Still, they never consider Krishna God. They consider him their child, their friend, their lover. But in their love for Krishna, और इस परिस्थिति में भी वो कृष्ण को भगवान नहीं समझ रहे थे. वो कृष्ण अभी भी उनके लिए उनका पुत्र, उनका सखा इत्यादि है और उस प्रेम के कारण कृष्ण ही उनके एकमात्र आश्रय थे. तो अति घोर अति भयंकर वर्षा होते समय उनको सांत्वना देने के लिए कृष्ण स्मित हास्य किए और कहे ब्रजवासियों को, चिंता मत करो मैं आपकी रक्षा करूंगा. कृष्ण जिस मार्ग से चल रहे थे, कृष्ण की जो योग माया शक्ति का विस्तार है, संहार का शक्ति, वे उस मार्ग को इतना सही तरीके से संजोए हुए रखी थी कि एक एक बूंद भी कृष्ण के शरीर के ऊपर नहीं गिरने लगी. तो कृष्ण अपने नंद भवन के उनके नंद गांव के नंद भवन से गिरिराज गोवर्धन तक दौड़ लगाया है. बहुत जल्दी शीघ्र का शीघ्र से वहां पहुंच गए और एक वर्षा वर्षा की बूंद भी उनके ऊपर नहीं गई. Effortlessly, Lord Krishna
lifted the comfort on you. बिना किसी दिक्कत के अत्यंत सहजता से कृष्ण ने गिरिराज गोवर्धन को धारण कर लिया. Srila Prabhupada describes as an ordinary child lifts a mushroom. जैसे श्रील प्रभुपाद जी कहते हैं कि जैसे कोई एक सामान्य बालक जो ऐसे बरसात में छछरियां आती है ना उसको मशरूम कहते हैं उनको उसको जैसे गिरिराज अपन इस हैंड and balanced it with the tip of the little finger of his left hand. तो अपनी उंगली के अग्र भाग पर गिरिराज को तोल के रख दिए. When he lifted Giriraj from the ground, it made a rumbling sound. जब गिरिराज को धरातल से उठा रहे थे तो गर्जना हो रही थी. It was thunderous. And as he was lifting Giriraj, by Krishna's own ichashakti, his sweet will, and Govardhana's loving desire to assist Krishna, as the hill was being lifted, huge amounts of dirt and gigantic rocks fell to make a perfect border all around the hill on the ground so that no water could get under Govardhana. तो कृष्ण की इच्छा शक्ति से एवं गिरिराज की सेवा करने की इच्छा से जब भी गिरिराज को उठाया जा रहा था तो सभी चारों ओर से बड़े बड़े पत्थर गिर रहे थे और वो पत्थरों से बांध लगा दिया ताकि अंदर बरसात का पानी ना आए. तो सर्व इसमें सहभागी होना चाहते थे. सुदर्शन चक्र साक्षात वहां पर प्रकट होकर जो जो पानी गिर रहा था बाजू बाजू से उसको सुखा रहे थे. अनंत शेष पूर्ण गिरिराज के किनारे किनारे से अपने आप को लपेट कर सारा पानी इकट्ठा कर रहे थे. In this way, with all of Indra and the Samvartika's efforts, they could not get a single drop to go under Govardhana. Indra and Sare Samvartika Milaki, Ek Varsaki Bhoon Bhi Giriraj Ke Niche Nahi Sarka Sake. Krishna called out, Krishna Ne Pukara. Oh, Pritivasis, come with all of your animals and all of your family under Govardhana. आप सभी ब्रजवासी आइए आइए अंदर आइए गोवर्धन के अंदर आइए आपके सह कुटुंब सह परिवार को लेकर अंदर आइए. Because Giriraj is so happy with the offerings that we made for him. क्योंकि गिरिराज इतने प्रसन्न है आपने जो अर्पण किया है इतना सारा भोग जो गिरिराज को. He has become a beautiful umbrella just to protect us. वे अत्यंत सुंदर छत्र की तरह बन गए हैं हम सबकी रक्षा करने के लिए. और यहाँ पे अंदर देखिए कैसा स्वर्ग जैसा सुंदर वातावरण है. गिरिराज की कृपा से इतना सुंदर इधर घास है गायों को चरने के लिए. यहाँ पे सुंदर सुंदर सरोवर हो गए हैं. अत्यंत सुंदर है ये सारा दृश्य. तो सभी उत्साह और आनंद से गोवर्धन के अंदर आ गए. And Krishna was standing on a big rock that was a part of the earth that was raised. So he was above everyone. तो कृष्ण एक पत्थर के ऊपर खड़े थे और उसके ऊपर वे गोवर्धन धारण किए थे उसके कारण वे सभी ब्रजवासियों से उच्च स्थान पर रहे. Where his lotus feet were just above the cowherd man's head. तो जहाँ पे कृष्ण के चरण थे वो ब्रजवासियों के जहाँ पे सर आएंगे उससे थोड़े ऊपर के स्थान पर रहे. So that everyone simultaneously could effortlessly see his form. ताकि प्रत्येक ब्रजवासी सहजता से कृष्ण का संतत दर्शन कर पाए. But
the form of deity Dhari. Krishna roop Giridhari, Giriraj ko dharan karne wale. His form was Tribhanga. Unka roop tha Tribhanga, teen jagah par baka hua tha. The three bands at his neck, at his hip and his knees. Kahan kahan pe baka hua tha? Gardan pe, kamar pe aur pairon mein. As he was balancing the enormous Giriraj on his little finger. जब ये विशाल गिरिराज को अपने छोटी उंगलियों पर उंगली पर धारण करके तोल रहे हैं। The residents of Vrindavan formed concentric circles around Krishna. तो ब्रजवासियों ने कृष्ण को केंद्र में बनाकर एक समकेंद्री वर्तुल बनाना चालू किया। कृष्ण ने हर एक के ऊपर अपना कृपा कटाक्ष डाला और हर वजह से लग रहा था कि कृष्ण केवल मेरे ही ओर देख रहे हैं। According to a devotee's particular nature and relationship with Krishna, Krishna was fully reciprocating every cow, every peacock, every bird, and all the gopis and gopis. और हर ब्रजवासी का जिस प्रकार का भाव कृष्ण के प्रति था उसी भावानुरूप कृष्ण उनके साथ आदान प्रदान कर रहे थे। हर ब्रजवासी, हर गाय, हर मोर के साथ। तो ब्राह्मण जो थे कृष्ण को आशीर्वाद दे रहे थे और मंत्रों का अर्पण कर रहे थे और कृष्ण उनके साथ भी आदान प्रदान कर रहे थे। तो कृष्ण के जो सखाए हैं वो हंस रहे थे, परिहास कर रहे थे। तो कृष्ण भी उनके साथ हंसते परिहास कर रहे थे। तो जो युवक की गोपियां थी कुछ दूरी से कृष्ण के ओर देख रही थी और कृष्ण भी उन प्रत्येक के प्रति अपना कृपा कटाक्ष कटाक्ष डाल रहे थे। With their gaze, they were offering their full surrendered love to Krishna. तो अपनी दृष्टि से कृष्ण को अपनी संपूर्ण शरणागति एवं प्रेम वे कृष्ण को अर्पण कर रहे हैं। And through his gaze, Krishna was entering into the very depths of their hearts. और गोपियों के उनके दृष्टि से कृष्ण उनके हृदय में प्रवेश कर रहे थे, अत्यंत गहराई में उनके हृदय में प्रवेश कर रहे थे। और उनके हृदय में जाकर उनको गाढ़ आलिंगन कृष्ण दे रहे हैं। जो कृष्ण और गोपियों के साथ एक दूसरे के साथ परस्पर जो आदान प्रदान हो रहा था वो अत्यंत रहस्यमय था, सबके सामने हो रहा था लेकिन किसी को कुछ पता नहीं चल रहा कि ये हो रहा है। कृष्ण रास बिहारी है। वो सर्वोत्तम भोक्ता है अत्यंत प्रेममय स्नेहमय भाव भावना का। और जो प्रौढ़ गोपियां थी वो अत्यंत चिंतित थी। यशोदा ने कृष्ण की ओर चिंतित दृष्टि से देखने लगी। मेरा छोटा बच्चा इतनी देर से गोवर्धन को धारण करे खड़ा है। कृष्ण आप थक गए होंगे, आप भूखे होंगे, आपकी उंगली भी दर्द कर रही होंगे। माफी मांग लो, कृष्ण इज योर फ्रेंड। एक्चुअली फर्स्ट कृष्ण सेड टू यशोदा माई, he said, Mother, please
please don't be in anxiety. This is fun. कृष्ण यशोदा मैया के सांत्वना करने के लगे कि मैया आप चिंता मत करो ये बहुत आनंद की बात है मेरे लिए अरे आनंद क्या बात है छोटा बच्चा इतना बड़ा पर्वत को धारण कर रहा है उसमें उसमें आनंद कैसे आ सकता है तो संवर तक जो मेघ थे वो आंधियां चला रहे थे
लेकिन अपने सारे अस्त्र और सारी शक्तियों का प्रयोग करके ही गोवर्धन को थोड़ा भी हिलाया नहीं पाया। गोवर्धन was so happy to be touched by Krishna's fingertip. गोवर्धन इतने प्रसन्न थे कृष्ण की उंगलियों के स्पर्श के स्थान से। That the happiness, he didn't mind the storm hitting him. He was just feeling the bliss of pleasing Krishna. तो उस आनंद के सामने जो ऊपर से भारी बरसात हो रही थी उसका दुख की गणना ही गिरिराज नहीं कर रहे। In fact, as the storms were pouring upon him, he was shining brighter and brighter as if he was enjoying an abhishek. उल्टा जैसे बरसात उनके हो ऊपर हो रही थी गिरिराज और चमक रहे थे और मानो आनंदित हो रहे थे उस बरसात के कारण। गिरिराज प्रसन्न थे इसके कारण गिरिराज के छत्र छाया में जो खड़े थे सारे ब्रजवासी प्रसन्न हो गए। मयूर नृत्य करने लगे। Some lions, they saw the sun parting the clouds and thought they were huge elephants. तो कुछ शेरों ने देखा समर तक मेघों को और समझा कि ये बड़े बड़े हाथी हैं। They roared the clouds. तो वो बादलों के ऊपर गर्जना करने लगे। They jumped up with their claws and started attacking the clouds. और अपने पंजे से उस मेघ के ऊपर आक्रमण करने का प्रयास करने लगे ये शेर। गोवर्धन की प्रसन्नता से ये भी आनंद से निभोर हो गए शेर भी। इस समय संवर्तक मेल जो है दिग्भ्रमित हो गए हैं। अब वे हिरण होने लगे और इंद्र उनको कहने लगे कि आप चले जाओ। इतनी बड़ी घमासान वर्षा हो रही थी ऊपर से और उसके नीचे अलग प्रकार की घमासान वर्षा हो रही थी। तो गिरिराज के ऊपर भी वर्षा हो रही, नीचे भी वर्षा हो रही है। नीचे कैसे वर्षा हो रही थी? तो कृष्ण श्याम सुंदर है, वो ही घने बादल के जैसे है। तो कृष्ण पीतांबर पहने हुए हैं, वो कैसे हैं कि तड़ित यानी विद्युत की तरह है, बिजली की तरह है। और कृष्ण की जो मोर पंख की चूड़ा है वह इंद्रधनु की तरह थी। और कृष्ण का कटाक्ष माने लीला की ये जल का वर्षा था जिससे सारे ब्रजों से हृदय आह्लादित हो रहा है। तो अभी तक तो कृष्ण की जो मुरली है वे उनके कमर के जो वस्त्र पे बनी हुई थी। As he was holding Giriraj with his left hand, Krishna slowly removed his flute from the sash with his right hand and placed it upon his lotus lips. तो कृष्ण जैसे बाएं हाथ से गिरिराज को धारण किए हुए थे, दाएं हाथ से धीरे धीरे उन्होंने बंसी निकाल कर अपने मुख कमलों के ऊपर रख दी। With the first note of his flute, there was total silence. The only thing anyone could hear was Krishna's flute. बंसी के ऊपर जैसे पहला स्वर छेड़ा, पहला स्वर लगाया कृष्ण ने, पूर्ण निःशब्द हो गया वातावरण, सबको सुनाई दे रही थी वो थी केवल कृष्ण की बंसी। And he was reciprocating with each and every devotee's particular nature of love with the song of his flute. तो कृष्ण प्रत्येक ब्रजवासी के साथ उसके भावानुरूप आदान प्रदान कर रहे हैं। तो प्रत्येक जन भाव विभोरता के परमोच्च कक्षा को प्राप्त हो गया है।
सत्य में मारी मांगा the coward boy he shouts Krishna stop playing your flute immediately तो अचानक मधुमंगल कृष्ण को कहे कृष्ण मुरली बजाना तुरंत बंद कर दो मधुमंगल क्यों कृष्ण रो गए अपनी मुरली को ये संगीत तो कितना आह्लादक है क्योंकि गोवर्धन भी बड़े भक्त हैं Hearing Krishna's flute, he will go into an ecstatic trance and become unconscious. मधुमंगल प्रत्युत्तर दे रहे हैं कि वो कृष्ण की भोली सुनकर गोवर्धन भावविभोर हो जाएंगे और अचेतन हो जाएंगे. And if he's unconscious, he may fall off Krishna's finger and crush us all to death. और अचेतन होकर हमारे ऊपर गिरकर हमको सबको उसके अंदर उससे हम कुचल जाएंगे दूसरे सखा बोले हाँ मैंने भी देखा है मैंने देखा है कि कृष्ण जब भी मुरली बजाते हैं तो नदियों के प्रवाह सख्त हो जाते हैं और कठिन हो जाते हैं घन हो जाते हैं And ecstasy, I have seen rocks. Hearing the music of Krishna's flute, melt into liquid. और कृष्ण की मुरली सुनकर जो बड़े-बड़े पत्थर हैं, कठिन पत्थर भी पिघल जाते हैं. He should stop playing his flute. If Giriraj melts, then we'll all be inundated. तो कृष्ण मुरली बजाना बंद करना चाहिए. अगर गिरिराज पिघल के नीचे गिर गए तो हम उसके उसमें हम डूब जाएंगे एक सखा ने कहा हमको कुछ भय करने का जरूरत नहीं गिरिराज इज वेरी कंपोज्ड गिरिराज अत्यंत धैर्य धारण करे हुए बैठे हैं कृष्ण प्रोटेक्ट हिम फ्रॉम मेल्टिंग और फॉलिंग और कृष्ण उनको अचेतन होने से बचाएंगे और पिघलने से भी बचाएंगे कृष्ण कीप प्लेइंग योर ब्यूटीफुल सॉन्ग कृष्ण आप अपनी मुरली बजाते रहिए बजाते रहिए In this way, for 7 days and 7 nights, the residents of Vrindavan were gathered around Krishna, gazing upon him, they feel Krishna's love. इस प्रकार से 7 दिन और 7 रात्रि सारे ब्रजवासी कृष्ण को घेरे हुए उनके ऊपर दृष्टि लगाए हुए उनके साथ आदान प्रदान कर रहे हैं तो ये अत्यंत विरल अनुभव है सारे ब्रजवासियों के लिए क्योंकि सामान्यतः प्रतिदिन कृष्ण दिन भर सखाओं के साथ रहते हैं लेकिन रात्रि में महान विरह का अनुभव करते हैं संपूर्ण रात्रि और प्रौढ़ गोप गोपियां भले शाम के समय कृष्ण के संग का अनुभव करें लेकिन पूरे दिन भर जब भी कृष्ण गोचारण के लिए बाहर जाते थे तो महाविरह का अनुभव करते थे वे तो कभी कभार कृष्ण की कटाक्ष को पाती थी कभी कृष्ण की मुरली सुनती थी लेकिन ज्यादातर समय तो कृष्ण के विरह में ही रोती रहती थी
a full experience of reciprocating with Krishna's love. लेकिन यहाँ पे विशेष ये है कि सात दिन सात रात 2400 घंटे अष्ट प्रहर कृष्ण सारे ब्रजवासियों के साथ आदान प्रदान कर रहे हैं और ब्रजवासी चाहते थे कि ये बारिश कभी रुके ही ना One time, Krishna, who was constantly gazing at everyone, seeing Srimati Radharani's beauty and receiving the glance of her love, he began to tremble. So, Srimati Radharani told us that although Krishna was looking at all the Krishna's beauty, but especially Srimati Radharani's side, और उनकी दृष्टि उनके ऊपर पड़ी तो वो भाव से कंपित होने लगे सात दिन सात रात की घमासान बारिश जो इंद्र कर रहे थे उससे कृष्ण थोड़े भी प्रभावित नहीं हो सके लेकिन राधा रानी का एक कटाक्ष का इतना प्रभाव देखिए कि कृष्ण कांपने लगे और हाथ के धारण किया हुआ गोवर्धन दृष्टि कांपने लगा जो प्रौढ़ भोगते हैं वो अत्यंत विचलित हो गए गोवर्धन अभी गिरने को आया है सारे गोप जो है अपनी लाठियां लेकर लाठी के आधार से गोवर्धन को धारण करने का प्रयास कर रहे थे आधार देने का प्रयास कर रहे थे और वो ये सच में है कि सच में वे ही धारण कर रहे हैं गोवर्धन मधु समुद्र सारे गोपों का परिहास करने लगे अरे आप इस लाठियों के साथ अपना समय क्यों बर्बाद कर रहे हैं My friend Krishna is the brother of Balaram. He does not need your help. मेरा मित्र कृष्ण बलराम का छोटा भाई है इसको आपकी सहायता की जरूरत नहीं है। You are simply scratching the bottom of the तुम केवल गिरिराज के तले को बस खरोच रहे हो बस। Everybody had their own understandings according to Krishna's will. तो कृष्ण की इच्छा से प्रत्येक ब्रजवासियों की अपनी अपनी भावना थी इन मिलावट में तो सोच रहे कि हम धारण कर रहे हैं कि रजयोगियां सोच रही थी रजयोगियां अपने दृष्टिकोण से सोच रही थी कि राधारानी ही अपने कटाक्ष से कृष्ण को शक्ति दे रही है गोवर्धन धारण कर रही है Meanwhile, Yashoda Mai, she's crying, Krishna, your face is shriveled. Your stomach is caved in due to hunger and exhaustion. I have brought nice, creamy, sweet cakes for you to eat. तो कृष्ण तुम इतने भूखे हो उसके कारण तुम्हारा चेहरा सूख रहा है तुम्हारा पेट अंदर चला गया है इसलिए मैं तुम्हारे लिए इतने सुंदर सुंदर मिष्ठान लाया हूँ अभी कृपा करके ये मुरली बजाना बंद कर दो और ये जो मिष्ठान मैं लाया हूँ उसको ग्रहण करो मामा मांगा When he heard you show the mind, say like this, He said, this is an excellent plan. मधु मंगल जब सुनते हैं यशोदा मैया को ऐसा मिष्ठान की बात करते हुए तो मधु मंगल कहते हैं अरे वाह ये अच्छी योजना है
We will all eat your sweet cakes with Krishna. हम सब खाएंगे कृष्ण के लिए जो मिष्ठान खाएंगे. Krishna's soft to his mother and said, actually, I'm not hungry and I'm not tired, but if it makes you happy to eat your cakes, I will stop playing my flutes and eat it. And Subal put the cakes in his mouth. तो कृष्ण ने कहा, हाँ अरे मैया, मैं तो भूखा भी नहीं हूँ और श्रमिक भी नहीं हूँ, लेकिन अगर तुमको अच्छा लगता है, तसल्ली मिलती है, तो मैं ये मिष्ठान खाऊंगा. ये कहने के पश्चात सुबह ही उनको खिलाने लगे एक-एक मिष्ठान. जैसे कृष्ण अपने हाथ में गोवर्धन धारण कर रहे हैं. सात दिन के बाद संवर्धन संवर्धक के जो मेघ हैं वे अब तक वो पूर्ण निष्फल हो गए, निष्प्रभ हो गए. और वो कृष्ण के वो इंद्र के सामने आकर कहने लगे, यह तो असंभव है. And we were unable to even slightly move one particle of dust from over him. उन्होंने वार्ता दी इंद्र को, सात दिन और सात रात पूरी कड़ी प्रयास के कड़े प्रयास के साथ हम इतनी आंधियां बरसात के साथ एक गोवर्धन के ऊपर की ब्रज की धूलि भी हमको मिला नहीं सका. We were unable to disconnect a single leaf from all the millions of trees on Gauradesh. Govardhan के ऊपर इतने सारे लाखों पेड़ हैं, उन लाखों पेड़ों में से किसी एक पेड़ की एक पत्ती भी नहीं हम उससे जुदा कर सकते. We couldn't even bend a single blade of grass. हम एक घास के तिनके को भी बाहर नहीं कर सकते. We gave up. हमने हार मान ली. Indra became more angry than ever. तो इंद्र और भी अधिक क्रोध हो गए पहले से. He personally came with his elephant Radhanatha. तो स्वयं भैरव के ऊपर विराजमान होकर आ गए. With all of his strength and all of his resources, he attacked Govardhan. और स्वयं की सारी शक्ति लगाकर गोवर्धन के ऊपर आक्रमण करने लगे. Devastate Vrindavan. वृंदावन का विनाश करने का प्रयास करने लगे. Thunderbolt after thunderbolt, storm after storm. वज्र के ऊपर वज्र का प्रयास करने लगे. But he could make absolutely no effect. Everyone under Govardhan Hill, they were just hoping and praying the rain never ends, because never was it so wonderful with Krishna. तो इतना सब करके भी कुछ भी नहीं बिगाड़ पाए इंद्र, और उल्टा गोवर्धन के नीचे जो वृद्ध थे वो सोच रहे थे कि बारिश खत्म ही ना हो, क्योंकि वो कृष्ण का अनुभव कर रहे थे. Grand finale. Indra called upon his ultimate weapon. तो अंतिम उपाय के रूप में इंद्र ने अपने अपने अस्त्र को पाचारण कर लिया. उनका वज्र जो दधीचि नाम के बड़े तपस्वी के अस्थि से बना हुआ था. This rare weapon, it would pulverize even the hugest mountains into powder. तो ये इतना कठोर अस्त्र था कि बड़े से बड़े पर्वत भी चूर्ण हो जाते थे इसके आघात के कारण. He lifted the vajra and called upon it. तो उन्होंने वज्र को आमंत्रित किया और इसका प्रयोग किया. कृष्ण laughed. तो कृष्ण हंस दिए. Please listen carefully. सावधानी से सुनिए. When Krishna laughed, Indra's arm and entire body was paralyzed. So Krishna जब इस मित्र हास्य किए तो इंद्र को मानो अर्धांग वायु हो गए. And the vajra was in the sky and it was motionless. It couldn't move. इंद्र स्तब्ध हो गया, वो वज्र का प्रयोग ही नहीं कर पाया. And not
a single cloud could release even a drop of water. और एक maybe एक बूंद भी छोड़ नहीं पाया आपने. It was at that moment that you realized Krishna is the supreme personality of God. उसी समय इंद्र को ये समझ में आया कि कृष्ण ही स्वयं भगवान है. Whatever powers I have, I receive from Him. जो भी मेरी शक्ति है, मैं तो कृष्ण के पास से ही प्राप्त करता हूँ. I tried to destroy His village and all of His community. मैं हाँ मैंने क्या कर दिया कि मैंने वही कृष्ण के सारे ब्रजवासियों को नाश करने का प्रयास किया. The most ignorant and condemned. मैं तो सबसे अज्ञानी और पतित हूँ. What have I done? मैंने क्या कर दिया? He bowed his head in total disgrace. तो अपने दस शरण के मारे अपनी अपना सर झुका लिया है. In utter defeat. तो संपूर्ण दाव पराजित हो गए. When Krishna wants to defeat you, He does it completely. जब कृष्ण आपको पराजित करना चाहते थे वो संपूर्ण तरीके से पराजित कर देते हैं. इंद्र इतना शक्तिशाली है. और अपनी जो छोटी उंगली है वो अपने शरीर का सबसे दुर्बल अंग माना जाता है. अपनी छोटी उंगली से इंद्र को परास्त कर दिया कृष्ण ने. Indra realized that before Krishna, he was utterly insignificant. Indra ने समझ लिया कि कृष्ण के सामने वो अति तुच्छ से अति तुच्छ है. He was ashamed. वो लज्जा के मारे सिर झुका गए. और वो चले गए. और सूर्य का उदय हो गया. After 7 days of darkness. सात दिन के अंधेरे के पश्चात लेकिन हालांकि सात दिन सूर्योदय नहीं था लेकिन वो अंधेरा नहीं था क्योंकि कृष्ण अपने अंगों की ज्योति से सबको उजागर कर रहे हैं. यदि सूर्योदय हुआ और सारा सारी आंधियां शांत हो गई Now the sun is out. You could all go home. कृष्ण ने मृगा सिंह को कहा अभी सूर्योदय हो गया तो अभी आप सब अपने घर लौट जाएंगे. कोई जाना नहीं चाह रहा. लेकिन कृष्ण ने बताया कि आप जाएंगे. बहुत कठिनाई से वो वहाँ से चले चले गोवर्धन के बाहर ही कृष्ण की प्रतीक्षा कर रहे हैं. Seeing Krishna's desire that they go out from beneath the hill, he began to go, but then he ran back to Krishna. तो गैया भी कृष्ण की इच्छा जानकर पहले जाने लगे बाहर, लेकिन फिर भी दौड़कर कृष्ण के पास आ रहा था. With his glances, he heard all of the cows. तो अपनी दृष्टि से ही सभी गैया को वहाँ से उन्होंने वहाँ भेज दिया. And Krishna effortlessly. He placed Gauradesh hill down on the ground exactly the way it was before. तो कृष्ण ने अत्यंत सहजता से वही पर्वत को वहां पर रख दिया जहां पर वो पहले था. When he came out from under Gauradesh hill, his family was waiting for him. जब कृष्ण बाहर आए तो उनके सारे कुटुंबी उनकी प्रतीक्षा कर रहे थे. The cowherd boys were embracing him. तो सारे भोग सखा उनको अलिंगन दे रहे हैं. The Brahmins were chanting incantations, blessings and mantras. तो ब्राह्मण जो है वो अनेक प्रकार के साम गा रहे हैं और आशीर्वाद कर रहे हैं मंत्र गा रहे हैं. ये शोभिमानी She was continuously kissing his little finger and massaging it. तो यशोदा मैया पुनः पुनः उनकी छोटी उंगली को चुम्बन कर रही थी और उसको मर्दन कर रही थी. And the elderly gopis and gopas, they were embracing Krishna and blessing him in every way. और जो प्राउड गोप गोपियां थी वो कृष्ण को आलिंगन लेकर अनेक अनेक प्रकार से आशीर्वचन दे रही थी.
इस प्रकार से सभी ने अपने गृह को गमन कर लिया. They anointed Krishna's body with oil and they bathed him and they fed him with beautiful dinner, and then with sweet songs they put him in his bed to sleep. So Yashoda Baba ne Krishna ko acche se poore ang ko tel lagaya, unko snan karaya, unko bhojan khilaya aur sulane ke liye lori gaane lage. In the middle of the night, knowing the gopis fear of separation, Krishna secretly went to the roof of Nanda Maharaja's palace and played his flute just in a way that each gopi felt his presence. So, Krishna Nanda Lake, Nanda Bhavanke, Attalika Pacharkar. मुरली बजाने लगे और हर गोपी को हृदय में कृष्ण की उपस्थिति का अनुभव हुआ. Meanwhile, in the heavenly worlds, Indra was in such a miserable state. और उसी समय इंद्र जो थे अत्यंत दुखी अवस्था में थे. Unimaginable regret. He couldn't even face his family. दृष्टिपात करने के लिए उनको शर्म आ रही थी. उनको पता नहीं चल रहा था क्या करूँ. इंद्र सोच रहे थे मैं अपने आपको समाप्त कर दूँ. At that time, his guru, Brihaspati, came to him. And he said, what should I do? He said, Brihaspati said, Indra, you are an ignorant fool. Brihaspati ji ne kaha, Indra, tum ek agyani murkh ho. Whatever you have is given by Krishna. जो भी तुम्हारे पास है कृष्ण ने जो दिया हुआ है, तुम जो कर पा रहे हो वो भी सब कृष्ण जी के पास है. हम तुम कृष्ण के साथ लड़ रहे हो और तुम्हें उनके कुटुंबियों को और रचित को हानि पहुंचाने की और तुम इतने अज्ञानी हो. Your body belongs to Krishna. Now, after all this, you want to destroy something else to Krishna? That will make everything worse. And your body is the Krishna. You want to destroy Krishna. You want to destroy Krishna. Rasputi kahen, main tumhari kuch madad nahi kar sakta. Lord Brahma, he is the guru of the whole universe. Brahma ji sare jagat ke guru hain. In this crisis, only he can help you. Ye sankat mein keval wo hi tumko bacha sakte hain. Indra went to Brahma loka. To Indra Brahma loka chale gaye. He bowed down to Lord Brahma, begging forgiveness. Brahma ji ko naman karke kshama maang rahe hain, yachana kar rahe hain. Told him everything that happened. Sab vrittant bata diya Brahma ji ko. Brahma said, Indra, you are an ignorant fool. Brahma ji ne kaha, Indra, tum agyani murkh ho. Everything you have is Krishna's. Jo tumhare paas hai sab Krishna ka hai. And you're using Krishna's gift to destroy Krishna. Aur tum Krishna ka se upahar karte ho ki Krishna ko vinash karna chahte ho. तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता. ब्रह्मा जी ने कहा मेरी कुछ शक्ति नहीं है तुमको सहायता करने की. But if you go to someone that loves Krishna purely, लेकिन तुम उनके पास जाओ जो कृष्ण को शुद्ध रूप से प्रेम करते हैं. If that person intercedes for you, then Krishna will forgive. अगर उस व्यक्ति ने
आपके आपके लिए उस प्रार्थना की तो कृष्ण आपको क्षमा कर देंगे. कृष्ण गैया के प्रिय हैं और गैया कृष्ण के प्रिय हैं. Go to Surabhi and the planet of Goloka in this world. इस जगत के गोलोक में जो सुरभि गाय है उसके पास आप जाओ. She is the mother of the cows. वे सारी गायों की माता है. इंद्र सुरभि के पास चले गए. वे तो सामान्य गाय है. Lord of the heavens. Aur Indra samrutiyan puna swarga ka raja hai. To swarga ke charanon mein baar baar gir kar Indra pranam karne lage. Rone lage, kshama ki yachana karne lage. And the Indra behind me, he sincerely repented. और मेरे पीछे जो इंद्र खड़े हैं, वो
अत्यंत पश्चाताप कर रहे हैं from his heart he's so remorseful for what he has done और हृदय से पश्चाताप कर रहे हैं कि मैंने क्या कर दिया please allow him to come before you to offer his prayers of surrender तो उनको आपके सामने आने की सम्मति दीजिए ताकि वे आपको प्रार्थना कर सकें Swami's grace, Krishna allowed him to come before him. Surabhi ke kehne par Krishna ne anumati di Indra ke samne aaye. Krishna Bhagavatam describes the beautiful prayers of love and surrender with Indra. Srimad Bhagavatam mein Indra ke sundar prarthana ka varnan hai jisme wo sampurna sharanagati ki yachana kar rahe hain. In essence, his prayers were of gratitude. सारांश कहा जाए तो इंद्र की सारी प्रार्थना है कृतज्ञता से भरी हुई है. To save me from my false ego. यहाँ आपने मुझे मेरे मिथ्या अहंकार से बचाया. To save me from thinking that I was the controller and the master. मुझे बचाया इस भावना से कि मैं ही सबका नियंत्रक हूँ और मैं ही सबका स्वामी हूँ. In the delusion of wealth. And power, and popularity, and opulence. Yes, sampatti, par shakti se badand hone ke karan. You did just what I needed to protect you. So aapne wahi kiya ye sabse mujhe bachane ke liye jo avashyak tha wahi aapne kiya. I surrender to you. Main aapke charno mein sampurna sharanagat hoon. जो मैंने किया है ना वो केवल आपके ऊपर की मेरी कृपा थी ना जरिए आपका अपना कर्तव्य करने में लग जाए ये जानकर कि कुछ भी आपका नहीं है Surabhi then asked Krishna that all of the cows we all want to offer our milk to bathe. Surabhi Gaya ne kaha, Krishna, hum saari gaya hai, hamara doodh aapke abhishek ke liye, usse aapka abhishek karna chahte hain. And Krishna accepted their love in the form of an abhishek. Aur Krishna ne unke prem ko unke abhishek ke roop mein swikar kiya. And then Indra He had by Radhanatha his elephant bring water from the Akash Ganga in the heavenly world to bathe Krishna. Indra ne Aravat ko aage lekar Akash se Akash Ganga ka paani laya Krishna ka abhishek karna. Indra was afraid to participate in the abhishek because he was so very timid due to his offenses. Krishna apne aravat ke karan abhi bhi wo abhishek mein sahabhagi hone ke liye mukar rahe the. His mother Aditi told him you come to obey Krishna. तो उनकी जो माता है अदिति उन्होंने इंद्र को कहा कि आप आओ और आप कृष्ण का अभिषेक करें. Here is the greatest warrior and teacher of the heavenly worlds, completely dependent on the mercy of his mothers, the mother cow, mother Aditi. तो यहाँ पे है सबसे शक्तिशाली स्वर्ग का राजा इंद्र और संपूर्णता निर्भर है गलियों के ऊपर और अपनी माता के आशीर्वाद पर. All the wealth and the opulence and the power and the fame of Indra were insignificant compared to the simplicity of the motherly love of the cows. तो उनका सार जो इंद्रा संपत्ति यश शक्ति सब अति उच्च था इसके सामने दलियों के अत्यंत सरल और सहज जीवन के सामने. In the eyes of God. Brahma was there, Shiva was there, the demigods came all to participate in this glorious abhishek They offered gifts. Shiva was offering prayers. Shiva Charanakar. Narada was singing. Narada Sangeet Gaya. Varuna Devan Brahma. Varuna Devan ek
लिए धूप अर्पण करने के लिए वायु चांद्र से बीजन करने के लिए कृष्ण का चंद्र ने एक दर्पण अर्पण किया कृष्ण का रूप स्वयं देखेंगे और ब्रह्मा जी ने स्वयं आरती करने को प्रारंभ किया. After this glorious celebration, Indra proclaimed, "In the spiritual world of Govinda, you are Govinda. Today I proclaim that you are now Govinda in Gokula." So this samadhi prasad, Indra has said that if you are going to Govinda, you will be in Gokula. Today, in Gokula, you are Govinda. The place of this pastime is today Govinda Kunda. ये जहाँ पर लीला हुई वो आज गोविंद कुंड नाम से जाना जाता है. After the demigods departed, सभी देवता वहाँ से जब निर्गमन हुआ, the cowherd boys came and they saw Krishna. तो कृष्ण के सहाय उन्होंने कृष्ण को देखा. Because he was all alone up until now. क्योंकि वे तो अकेले थे अभी तक. And Krishna is sitting, just sit over there, and he saw these celestial heavenly lamps and fans. तो उन्होंने क्या देखा कि कृष्ण बैठे हुए हैं और आजू-बाजू में स्वर्गीय दीप हैं, स्वर्गीय पुष्प हैं, इत्यादि स्वर्गीय उपकरण हैं. He just wanted to play with them. और वे उसके साथ केवल खेलना चाहते हैं. Krishna, where did all of this come from? Who brought it? Krishna, where did all of this come from? Krishna did not want to disturb their friendly dealings, so he just left. So Krishna, उनका जो सखा के सख्ते का आदर करता है, उसमें रुकावट नहीं आना चाहते थे, इसलिए कुछ बताया है कृष्ण ने केवल वो स्मित हास्य के लिए. तो गोपो ने कृष्ण को सखा में गोवर्धन के शिलालेख पर बिठाया. तो वे नृत्य कर रहे थे, गीत गा रहे थे, कृष्ण को हंसा रहे थे, कृष्ण भी उनके साथ परिहास कर रहे थे, जैसे वो उसी उपकरणों से कृष्ण की पूजा कर रहे हैं. देवता ने ऊपर से देखा नीचे. When they saw how much Krishna was enjoying the cowherd boys offering arti, they realized that in comparison the demigods had no love and devotion at all. तो जब उन्होंने प्रत्यक्ष रूप से देखा कि कृष्ण कितने आनंदी हैं गोपों से सखाओं से पूजा सजा करते हुए तो उन्होंने कहा अरे हमारे पास तो प्रेम की एक बूंद भी नहीं है उनके साथ. तो नंदगांव में वापस जाने का वापसी का समय हो गया. तो कृष्ण को सारे सखा जो विविध रत्न दिए थे देवताओं ने उससे आभूषित करने लगे और बलराम जी को रास्ते में उन्होंने मार्ग में पाया. बलराम जी ने कृष्ण को आलिंगन दिया और उनको आशीर्वाद दिया और उन्होंने सब सुन लिया. बलराम जी ने कहा हम सब ये रत्न नहीं धारण करना चाहिए जब हम अपने माता पिताओं के पास चले जाएंगे. Along with the other Vrishabhasis, they asked, "Where did you get all these things?" जब नंदा भाव में पहुँचे कृष्ण को नंदा महाराज और बाकी रिश्ता दाने पूछते हैं कि ये सब आपको कहाँ से मिला, ये सब रत्न कहाँ से मिले? श्रीदाना began to explain. श्रीदाना ने स्पष्टीकरण देना चालू कर दिया. We don't know who they are. आपको पता नहीं कौन थे? बस हमें बस इतना देखा कि कृष्ण इस सारे उपकरणों से घिरे हुए हैं. मालूम लगाओ, he said, should I tell you what I saw? उन्होंने कहा, क्या मैं आपको बताऊं कि मैंने क्या देखा? The Vrishabhasis said, yes. मेरे से कहा, हाँ, बताओ. He said,
He assumed
Yeah. He also went over time. I don't know what the program is. I believe there will be a time for us. And they prepared a wonderful piece about the side of the village. Thank you very much. I hope in prayer that Gauradesh becomes a place in your heart where you feel a spiritual home. हरे कृष्णा। तो हम परम पूज्य राधानाथ स्वामी महाराज को बहुत कृतज्ञता व्यक्त करेंगे। हमारे पारंपरिक स्टाइल में तीन बार हरि बोल बोलके हरि बोल हरि बोल हरि बोल। तो अभी गिरिराज जी का आरती होगा, उस आरती के पश्चात दामोदर आश्रम होगा। तो आपके दोनों साइड में लिखा गया दिया करके, तो वहां से आप दिया दे सकते हैं और यशोदा दामोदर का अर्पण करके बीच में टब्स है उसके अंदर आप डाल सकते हैं। और उसके बाद आप दिया अर्पण करने के बाद इस बाजू से मतलब मेरे दाएं ओर से आप एग्जिट कर सकते हैं। एग्जिट करके सीधा प्रसाद पट्टा ललिता भवन में सबके लिए प्रसाद है। हरे कृष्ण। कीर्तन टीम प्लीज कीर्तन जल्दी।